हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं इस बालू के अंदर सुतली बम को जलाने वाले हैं। देखते हैं कैसा धमाका होता है। चलिए शुरू करते हैं। हमारा धमाका काफ़ी तेज़ हुआ, तो आपको कैसा लगा हमारा धमाका? अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।